दादा बोलो शेरमंस। तो हम दोनों लोग बहुत बीमार हैं, खांसी सर्दी सब हुआ है, जुकाम बुखार। तो हम बना रहे कुछ, दिखाते हैं अभी। ये है कुछ काढ़ा, मतलब क्या बोलो, ये अदरक का खींच कर, और इसमें डाले हैं हम घी, और अभी इसमें हम गुड़ भी डालेंगे। हमारे पास ज़्यादा अदरक नहीं था, इसमें थोड़ा सा दिख रहा है, और ये बन कर तैयार हो गया है। देखने में थोड़ा ही लग रहा है पर तीखा बहुत ज़्यादा होगा। अभी खा लीजिए, ठंडा का सीज़न है, सर्दी सबको हो रही होगी, है ना सर। अभी हम लगे हाथ बना लेते हैं थोड़ा हलवा। इसमें डालें घी, जीरा, सूजी खाना बना रहे, और ये थोड़ा सा जल गया है। थोड़ा काजू डाल दिए, थोड़ा किशमिश भी डाल दिए, दूध डाले हैं हम, और थोड़ा पानी भी डाले हैं। और शिव जी का भोग बहुत प्यारा होने वाला है, आप लोग देखते रहिए।